हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बात करने वाली हूँ कि बच्चों को 1 ईयर के अंदर के बच्चों को 0 to 12 मंथ्स के बच्चों को अगर सर्द गर्म का सर्दी पकड़ा है या बच्चों को प्रॉब्लम हो रहा है, उसे कैसे अवॉइड कर सकते हैं, खासकर इन समर के सीज़न में। तो मैं उसी टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। देखिए, हम खुद अडल्ट को जैसे जैसे मौसम बदलता जाएगा, हम हमारा स्किन से लेके बॉडी हेल्थ से लेके सभी का देखभाल करेंगे सीज़न के हिसाब से। जैसे कि अगर ठंड का मौसम है, हम पूरे गर्म रखने की कोशिश करते हैं, लाइक स्वेटर्स पहनेंगे, स्कार्फ पहनेंगे, स्किन केयर भी ऐसे ही रहेगा, कोल्ड क्रीम्स डाल देंगे। तो उसी तरह छोटे बच्चों का स्किन भी बहुत डेलिकेट रहता है, बहुत सेंसिटिव स्किन रहता है। तो बच्चों को स्किन से लेके हेल्थ का भी बहुत अच्छे से देखभाल करना चाहिए। अदरवाइज ये सर्द गर्म का गर्मी पकड़ लिया तो बच्चों को बहुत इरिटेशन होगा, बहुत हिचकिचाएंगे, मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो जैसे मैं बोलती हूँ, मैं भी ऑफिस जा रही हूँ, मेरे को भी रनिंग नोज हो जाता है। रीज़न इतना ही है कि देखिए, मैं दिन भर ऑफिस में एसी में बैठे रहती हूँ। एज ऑफ सडन में अगर धूप में आ गई ज़रा देर के लिए, तो भी अगर मैं ज़रा देर या लंच करने के बाद ज़रा देर के लिए भी बाहर आऊँ धूप में, तो मेरे को इमीडिएटली स्नीजिंग शुरू हो जाता है या कॉफ शुरू हो जाता है, मेरा रनिंग नोज भी हो जाता है, पूरा दिन ऐसे रहता है, अगले दिन भी ऐसे रहता है और फीवरिश भी लग जाता है। तो जब हमारे को इतना सेंसिटिव रहेगा हमारे हेल्थ में, तो सोचिए अगर बच्चे को आप दिन भर घर में एसी में रखे रहते हैं या फैन के नीचे बच्चे को लेटाते रहते हैं, सडनली आपको बाहर जाना है और बच्चे को आप ऐसे ही लेके गए, तो क्या होगा, बच्चे को जल्दी से सर्द गर्म वाली सरद पकड़ने का चांसेस बढ़ जाता है। तो उनसे बचने के लिए कुछ 5 सिंपल होम रेमेडीज़ है जो आप फॉलो कर सकते हैं। अगर ये स्टेप्स को आप फॉलो करेंगे, हो सकता है कि एटलीस्ट 100% ना हो, एटलीस्ट 60-70% तक तो वो अवॉइड हो जाएगा। तो अगर बच्चे को ऐसा कुछ प्रॉब्लम्स आपको नज़र आ रहा है या सर्द गर्म वाली सर्दी पकड़ा है, आपके बच्चे को रनी नोज़ है, तो एक तो इन्फेक्शन भी हो सकता है। लेकिन अगर आप इन स्टेप्स को ट्राई करेंगे, हो सकता है वो कम हो जाएगा। अगर ये स्टेप्स या होम रेमेडीज़ आप फॉलो कर दिए हैं, 2 दिन हुआ, 3 दिन हुआ, वो कम होने का नाम ही ले रहा है, तो आपको उस टाइम में होम रेमेडीज़ को मतलब कंटिन्यू मत कीजिएगा, हॉस्पिटल को लेके जाइएगा, पीडियाट्रिशियन से चेक करा लीजिएगा। हो सकता है वो वायरल भी हो सकता है, वायरल इन्फेक्शंस भी हो सकता है, तो फ्लू के वजह से भी हो सकता है। तो बेहतर यही होगा, आप वेट कर सकते हैं 2-3 डेज। अगर ये होम रेमेडीज़ काम नहीं कर रहा है तो आप वेट मत कीजिएगा, इमीडिएटली पीडियाट्रिशियन से दिखा लीजिएगा। तो वो 5 होम रेमेडीज़ क्या है, वेरी सिंपल। पहला आता है, बच्चे को लुकवार्म वाटर पिला दीजिएगा। अगर सर्द गर्म वाली सर्दी पकड़ा है तो बेहतर है आप कोल्ड वाटर मत पिलाइएगा, बच्चे को ज़रा सा लुक वाटर पिलाते रहिएगा। और ट्राई कीजिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़रा सॉलिड फूड्स दे, बच्चे को स्टार्ची फूड्स दे, तो उनको भी खाने में ज़रा अच्छा लगेगा, गले में उतरेगा, क्योंकि गले में भी हिचकिच होता रहेगा, नाक में भी बह रहा है तो बहुत फंसी हो जाएगा बच्चा। तो ये भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट है, आप ये सरसों का तेल का इलाज भी कर सकते हैं। देखिए, ये आपको पर्टिकुलरली कब करना है, जब बच्चा सोता है तब करना है। अच्छे से बच्चे को मैंने इसका वीडियो भी अलग से बनाना है, एक्चुअली नहीं बनाई हूँ, बनाती हूँ, ज़रूर शेयर करूँगी ही। देखिए, सरसों का तेल में आप ज़रा सा ये अजवाइन डालिएगा और 2-3 लहसुन डाल के अच्छे से उसे उबालिएगा। वो अच्छे से गर्म होके उबालने के बाद उसे ठंडा होने के बाद वो ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। ज़रा लुक वो रहने दीजिए जब आप यूज़ कर रहे हैं बच्चे पे। तो खासकर बच्चा सोते रहना है
तब ये इलाज करिएगा, अदरवाइज़ ये उल्टा भी हो सकता है, मतलब उल्टा रिएक्शन भी हो सकता है। अगर आप मतलब अच्छे से मालिश करे हैं और बच्चे को फ़ैन के नीचे छोड़ दिए तो फ़ायदा नहीं, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये तेल को आप अच्छे से छाती पे, पीछे, पीठ पे और घुटनों पे और नेल्स पे, हथेली पे भी लगाना है। अगर आपको आपका बच्चा बहुत ही छोटा है और वो मुंह में लगा रहा है, मुंह में लगता है, लगा लेता है बच्चा हाथ द्वारा, तो बेहतर है अवॉइड कर दीजिएगा। हाथ पे मत लगाइएगा, हथेली पे भी मत नहीं चाहिए। खाली छाती पे, पीठ पे और घुटनों पे लगा दीजिएगा। सॉरी, घुटना नहीं, फीट के नीचे लगा दीजिएगा। अच्छे से मालिश कर दीजिएगा, हल्का सा मालिश करिएगा और अच्छे से ढक के सुला दीजिए। 1 घंटे के लिए अच्छे से ढक के सुला दीजिएगा। लाइट फैन रहने दो, मतलब स्पीड 2 से ज़्यादा नहीं चाहिए, 2 या 3 से ज़्यादा नहीं चाहिए। अच्छे से ढकिए, उसके बाद फ़ैन लगाकर एक 1 आवर तक सुला दीजिएगा। उसके बाद आप सुबह नहला सकते हैं बच्चे को, तो ये भी कर सकते हैं। और एक इफ़ेक्टिव होम रेमेडी मेरे को लगा, जब मैं ये प्रोडक्ट मैंने मेरे बेटी पे लगाया था तो बहुत ही इफ़ेक्टिव लगा। लाइक दूसरे दिन उसका जो भी खांसी का प्रॉब्लम था वो बिल्कुल कम हो गई थी। तो मैं ये भी प्रेफर करना चाहती हूँ, वो है विक्स बेबी रब। तो विक्स बेबी रब भी बहुत अच्छा काम करता है, खासकर इस सर्दी ज़ुकाम का जो भी बच्चे को प्रॉब्लम है, ये ऑलमोस्ट 50% तक तो रिड्यूस हो ही जाएगा फर्स्ट यूज़ पे। तो ये भी देखिए, दिमाग में रख लीजिएगा, ये विक्स वेपर रब भी बच्चे को तभी लगाना है जब बच्चा सोया रहता है। तो अच्छे से छाती पे, पीठ के पीछे और तलवे पे अच्छे से लगा दीजिएगा और अच्छे से ढक के सुला दीजिएगा। 1 आवर छोड़ दीजिएगा, बच्चे को सोने दीजिएगा अच्छे से। तो इससे वो सर्दी, जो भी रनिंग नोज का प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाएगा और उसके साथ ही वो जो खांसी का प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाएगा। तो आप ये भी कर सकते हैं। और दूसरा है, आप स्पाइसेस खिलाना शुरू कर दीजिएगा अगर बच्चा 6 मंथ्स एंड अबव है। तो अगर बच्चा 0 to 6 मंथ्स के अंदर है तो आपको बार बार ब्रेस्ट फीड ही कराना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। तो उधर भी डिहाइड्रेट ना हो बच्चा, तो वो एक बात आप ज़रूर ध्यान में रख लेके एवरी 1 आवर अल्टरनेटिवली आपको फीड कराते ही रहना है बच्चे को। और अगर ये भी ऑब्जर्व करिए कि कुछ डिहाइड्रेशन का सिम्टम्स कुछ दिखाई दे रहा है कि नहीं, वो भी आपको बहुत होशियार से ऑब्जर्व करना है। अगर ऐसा कुछ है, इमीडिएटली पीडियाट्रिशियन से बात कर लीजिएगा, या जैसे मैंने बोला है, आप ब्रेस्ट फीड कराते ही रहिएगा, क्योंकि वही एक ऑप्शन होता है 0 to 6 मंथ्स के बच्चे को। और अगर बच्चा 6 मंथ से अबव है तो डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम ना हो, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाते रहिए। अगर पानी नहीं पीता है बच्चा, आप जूसेस भी दे सकते हैं, सैलड्स दे सकते हैं और चांच भी पिला सकते हैं। बच्चे को बहुत अच्छा है, वो चांच भी पिला सकते हैं, तो वो भी कर सकते हैं। और आप स्पाइसेस खिलाइएगा, स्पाइसेस भी शुरू कर दीजिएगा, लाइक जिंजर हो, हिंग हो या जीरा हो, एंड मोस्ट इफ़ेक्टिव पेपर है, मतलब काली मिर्च, वो भी आप दे सकते हैं। मतलब डायरेक्टली नहीं, पाउडर बना के आप जो भी बना रहे हैं उसमें 1 चिटकी डालिए बस। वो काली मिर्ची भी बहुत काम करते हैं सर्दी में, तो ये फॉलो कर सकते हैं। वेपराइज करना, आप बच्चे को वेपराइज भी दे सकते हैं। सर्द गर्म का सर्दी है, आप ये मत सोचिए कि ये ठंडक वाला है तो आराम से चला जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। खाली ये होम रेमेडीज फॉलो करके आपको वेपराइज भी करना चाहिए। अगर आपके पास वेपराइज़र नहीं है, आप आराम से आपका ये बाथरूम में जो भी गीज़र होगा उसे ऑन करके रख दीजिएगा 10-15 मिनट तक। उसके बाद वो शावर को छोड़ दीजिएगा, अच्छा गर्म पानी उतरेगा, तो उससे क्या होगा, अच्छे से स्टीम निकल के आएगा। तो स्टीम से बच्चे को अच्छे से वेपराइज मिलता है। तो ये थे कुछ 5 होम रेमेडीज़, वेरी बेसिक होम रेमेडीज़ जो आप फॉलो कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला है, 2-3 दिन तक ये होम रेमेडीज़ चलाइए, मतलब यूज़ करके देखिए। अगर कम होने का नाम नहीं ले रहा है तो वेट मत कीजिएगा, तुरंत आप पीडियाट्रिशियन के पास लेके जाके चेक करा लीजिएगा।
तो ये थी कुछ बेसिक रेमेडीज़। होप ये वीडियो आपको यूज़फुल हुआ होगा। अगर यूज़फुल हुआ है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी करना ना भूलिएगा। आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पे भी, वो डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक शेयर कर दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मैं आप सभी से मिलूंगी और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।